तो यूकेलिप्टस सभी लोग जानते होंगे, परंतु इसका आयुर्वेदिक नाम और इसके फ़ायदे के बारे में बहुत सारे लोग नहीं जानते होंगे। तो आप में से कितने लोग इस यूकेलिप्टस का आयुर्वेदिक नाम जानते हैं, हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। तो इस यूकेलिप्टस को आयुर्वेद में नीलगिरी के नाम से वर्णित किया गया है। तो इस नीलगिरी के बहुत सारे फ़ायदे हैं। इसमें सबसे जो प्रमुख फ़ायदा है इसका, हमारे जो चेस्ट है या सीने है उसमें से जमा हुआ कफ को बाहर निकालना। तो इस नीलगिरी का प्रयोग करके हम निमोनिया, दमा, अस्थमा या खांसी, बुखार, जुखाम, कफ का जमना, मांसपेशियों में अकड़न, दर्द या जोड़ों के दर्द में बहुत ही आराम दिलाता है। सिर के जुएँ पड़ जाने पर यह नष्ट करता है। पेट के कीड़े भी निकाल देता है। इस नीलगिरी का उपयोग करके हम बुखार से भी छुटकारा पा सकते हैं। इस नीलगिरी को यूकेलिप्टस या सफ़ेदा या सोखनी के नाम से जाना जाता है। जो लोग इस लिप्सिट को जानते हैं वो देखेंगे कि इस वृक्ष के आसपास ज़मीन सूखी हुई रहती है, क्योंकि ये आसपास की ज़मीन का पानी सोख लेता है। इस वृक्ष की लंबाई 50 से 60 फीट लंबी हो सकती है। ये लंबा और बेलनाकार होता है। इसमें ज़्यादा तने या टहनियाँ साइड से नहीं होती हैं। इसकी ऊपरी छाल भूरे या सफ़ेद रंग की होती है। इसकी आंतरिक छाल थोड़ी लाल रंग की होती है। इसकी करीब 4000 से ज़्यादा प्रजातियां पाई जाती हैं। ये भारतवर्ष में हर जगह देखने को मिल जाता है। इस वृक्ष का उपयोग प्राचीन काल से एंटीबैक्टीरियल या कीटनाशक के रूप में उपयोग करते आ रहे हैं। पहले किसान लोग इस की पत्तियों को तोड़कर और गोबर या गौमूत्र में इसको भिगोकर खेत में छिड़काव करते थे। इससे कीट पतंगे नष्ट हो जाते थे। तो इसका उपयोग प्राचीन काल से ही होता आ रहा है। अगर हम इसके औषधीय गुणों की बात करें कि हम इसका किस प्रकार अपने जीवन में इसका प्रयोग करके बीमारियों से दूर रह सकते हैं। अगर हमारे चेहरे पर किसी प्रकार के झुर्रियाँ, मुहासे, डार्क स्पॉट या और भी कोई समस्या हो जाती है, तब आप इसकी पत्तियों को तोड़कर पानी में गर्म करके आप उस पानी से अपना फेस धोते हैं तो आप देखेंगे कि आपके चेहरे से मुहासे और झुर्रियाँ भी दूर हो जाती हैं। इस नीलगिरी का तेल भी आता है जो बाज़ार में आपको उपलब्ध हो जाता है आसानी से। तो अगर आपको ये पत्ते हरे ना मिलें तो आप इस नीलगिरी के तेल का भी प्रयोग कर सकते हैं। इस नीलगिरी के वृक्ष में एक सबसे बड़ी जो खासियत होती है, इसके पत्तों में ज्वलनशील जो पदार्थ या ऑयल पाया जाता है वो हरे पत्तों को भी जला देता है। कोमल टहनियों को तोड़कर अगर आप दातून करते हैं तो आपके दांतों की सूजन, मसोड़ों की सूजन या दांतों में दर्द, दांतों में कीड़ा लगना या दांतों को साफ करना आदि समस्याओं से ये छुटकारा दिला देता है मात्र इसकी दातून करने से। अगर आपको कहीं भी कट जाता है या स्वेलिंग हो जाती है तो आप इसके पत्तों का काढ़ा बनाकर वहाँ धुलाई करें तो देखेंगे कि वो शीघ्रता से जख्म भर जाती है। अगर आपको कहीं बुखार हो जाता है तो बुखार में आप इनकी पत्तियों का काढ़ा बनाकर गले का, हाथ पैर की धुलाई कर देते हैं और ऊपर से एक चादर ओढ़ लेते हैं। आप देखेंगे कि पसीना आकर हमारा बुखार उतर जाता है। अस्थमा या निमोनिया के लिए ये औषधि काफ़ी रामबाण साबित होती है। आपको करना क्या होगा, आप इसके पत्ते 250 ग्राम ले लें। अजवाइन, कपूर, ये तीनों चीज़ें लेके आप 1 किलो पानी में उबालें। जब इसमें उबालेंगे तो इसमें से भाप निकलने लगेगी, तो उस भाप को हमें
सिर पे कपड़ा लेके एक स्टीम लेनी है। जब हम स्टीम लेते हैं तो हमारी नाक में जमा हुआ कफ या फेफड़ों में जमा हुआ कफ बाहर निकल जाता है। हमें खांसी, जुखाम या निमोनिया, अस्थमा में ये बहुत ही रामबाण साबित होता है। जिन लोगों को साइनस या माइग्रेन की समस्या रहती है वो लोग इनके पत्तियों को डाल के ज़रूर भाप लें, उससे ये सारी समस्याओं का छुटकारा हो जाता है। अगर आपके सिर में जुएँ हैं या लीखे हैं तो भी आप इसके पत्तियों का काढ़ा बनाकर सिर की धुलाई करें, उससे जुएँ और लीखे भी समाप्त हो जाती हैं। अगर आप इनकी पत्तियों को खाली पेट लगातार कुछ समय तक खा लेते हैं तो आपकी जो डायबिटीज़ है वो भी कंट्रोल में हो जाती है। अगर आपके कहीं भी मांसपेशियां या जोड़ों का दर्द है, गुम चोट लग गई है या मोच आ गई है, किसी भी प्रकार की अगर चोट है, ऐंठन है, तो आप इनकी पत्तियों को उबाल लें और काढ़ा बना लें। उस पानी से आप सिकाई करें तो देखेंगे आपको तुरंत राहत हो जाती है। तो ये नीलगिरी के बहुत अनगिनत फ़ायदे हैं। तो इस नीलगिरी के इतने ही फ़ायदे मैंने आपको बताने की कोशिश करी, जो मैंने उपयोग में लाए और लोगों को बताए। तो आप इस नीलगिरी का फ़ायदा किस प्रकार लेते हैं और इसका प्रयोग किस प्रकार करते हैं, हमें कमेंट बॉक्स में जाके बता सकते हैं। और हम कल फिर मिलेंगे एक नई औषधि के साथ, एक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।